दोस्तों एक चूहा शराब के गिलास में गिर गया। पास से बिल्ली गुजर रहा था तो चूहा ने बिल्ली से कहा कि मुझे इस गिलास से बाहर निकाल दो, चाहो तो तू फिर मुझे खा जाना। बिल्ली एक लात मारा, गिलास गिर गया और चूहा बिल में दुबक गया। उसके बाद बिल्ली बोला, धोखेबाज, चोट्टा, बेहुदा, मक्कार, तुम तो बोला मुझे खा जाना, फिर बिल में क्यों दुबक गया? तो चूहा बोला, सॉरी बॉस, उस समय मैं शराब के नशे में था।